फ्रेंड्स, आज से पिछले वीक मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, जिस वीडियो के माध्यम से मैंने आप सभी को जानकारी दी थी कि कैसे अगर नॉर्मली अगर सर्दी खांसी या बुखार जैसी अगर समस्या अगर आप फेस कर रहे हैं तो उस मेडिसिन का इस्तेमाल करके आप कैसे ठीक हो सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, आप सभी को इस बात की जानकारी होगी कि अभी जो है सो हमारे देश में मौसम डेली बेस्ड पे चेंज हो रहा है। कभी आपको सर्दी देखने को मिलेंगी, कभी गर्मी देखने को मिलेंगी और कभी नॉर्मल टेम्परेचर भी देखने को मिलेंगी। इस पीरियड में अगर सबसे ज़्यादा अगर हमारे बॉडी को किसी प्रॉब्लम्स को फेस करनी पड़ती है तो वो है सर्दी खांसी और बुखार जैसी समस्याएं आपको देखने को मिलती है। तो बहुत सारे हमारे जो व्यूअर्स थे उन्होंने उस मेडिसिन का अपने स्वेच्छा अनुसार इस्तेमाल किया और उनको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट भी उस मेडिसिन से उनको मिली। मगर कुछ हमारे व्यूअर्स थे जिनका ये कहना था कि सर नॉर्मली जो जनरली सर्दी खांसी और बुखार हमें हो रही है तो उस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से तो वो ठीक हो जा रही है, जिसमें सर्दी और बुखार वो दोनों तो ठीक ही हो जा रही है बट खांसी ठीक नहीं हो पा रही है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को एक ऐसे मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा जो 100% किसी भी प्रकार की अगर खांसी से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम्स को आप फेस कर रहे हैं तो आप इस मेडिसिन को अपने स्वेच्छा अनुसार लेकर के आप उस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही अगर आपको अगर सर्दी खांसी बुखार अगर लंबे टाइम से यानी कि 3 डेज से अगर ऊपर है तो आप जो है सो इस दोनों मेडिसिन का इस्तेमाल करके कंटिन्यू बेस में आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपने उस वीडियो को अभी तक वॉच नहीं किया है तो मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और साथ ही अपने एंड कार्ड में भी उस वीडियो का लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए बगैर समय गवाए हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आज मैं जिस मेडिसिन के बारे में आप सभी को जानकारी देने वाला हूं वो मेडिसिन है कोरेक्स डीएक्स सिरप। तो आज कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में हम जानेंगे कि आखिर इस मेडिसिन का इस्तेमाल हम किन किन प्रॉब्लम्स में कर सकते हैं। दूसरी, इस मेडिसिन का इस्तेमाल किस तरीके से और कितनी मात्रा में करनी है उसकी पूरी जानकारी मैं आप सभी को दूंगा। तीसरी, इस मेडिसिन को लेने के बाद आपको किन किन बातों की ध्यान रखनी है उसकी पूरी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में दूंगा। चौथी, इस मेडिसिन को लेने के बाद आपको क्या क्या अवॉइड करना है उसकी भी पूरी जानकारी मैं आप सभी को इस वीडियो में देने वाला हूं, ताकि इस वीडियो को देखने के बाद इस मेडिसिन का आप अपने स्वेच्छा अनुसार इस्तेमाल कर सकें बगैर किसी कंफ्यूजन के। कोरेक्स डीएक्स सिरप आपको फाइजर कंपनी के द्वारा बनाई गई एक दवा है जो कि 100 ml के पैकिंग में मार्केट में आपको देखने को मिलती है। अगर प्राइस की बात की जाए तो 120 रुपीज से लेकर के 140 रुपीज तक इसकी प्राइस आपको मार्केट में देखने को मिलेंगी। अगर बात करें कोरेक्स डीएक्स सिरप के परचेज की तो कोरेक्स डीएक्स सिरप का परचेज बगैर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे नहीं किया जाता है, मगर फिर भी आप जब भी ये मेडिसिन परचेज करने के लिए जाएंगे तो आपको जनरली ये मिल जाएगी। मगर कोरेक्स डीएक्स सिरप को बेचने का जो गाइडलाइन है वो यही है कि ये बगैर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे किसी को दिया नहीं जाता है। वहीं बात करें इसके कॉम्बिनेशन की तो इसमें 2 एक्टिव कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें पहला है क्लोरोफेनिरामाइन मेल्ट जो कि दिमाग में बनने वाले प्राकृतिक केमिकल हिस्टामाइन के प्रभाव को कम करती है। हिस्टामाइन से छींक, खुजली, आंख से पानी आना और नाक बहना जैसे लक्षण सामने आते हैं जिनको ये रोकने का काम करती है। वहीं दूसरा इसमें एक्टिव कॉम्बिनेशन है वो है डेक्स्ट्रोमेथाफॉर्मेन हाइड्रोमाइड जो कि दिमाग में कुछ केमिकल को ब्लॉक करने का कार्य करता है जो खांसी के कारण को खत्म करता है। तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि आखिर इसका इस्तेमाल प्रॉपर वे में आप कहां कहां कर सकते हैं। मगर इस मेडिसिन का इस्तेमाल जब आप करेंगे तो इसके साथ जो मैंने पिछले वीक मैंने जो मेडिसिन की जानकारी आपको दी है उस मेडिसिन के साथ अगर इस मेडिसिन को अगर आप लेते हैं तो कहीं ना कहीं ये आपको बेटर रूप से 100% कारगर आप एक तरह से इलाज कर सकते हैं। तो कोरेक्स डीएक्स सिरप का इस्तेमाल आप सूखी खांसी में कर सकते हैं। दूसरा, आपको अगर छींके बार बार आ रही है उसमें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नाक से पानी बह रहा है या आंख से पानी निकल रहा है उस पीरियड में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको नाक बंद जैसी अगर समस्या हो रही है, साथ में आपको कफ निकल रही है, उस पीरियड में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। मगर अगर इस मेडिसिन के साथ अगर उस मेडिसिन को भी आप अपने स्वेच्छा अनुसार अगर लेते हैं तो आपको एक बेहतर रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगी। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि इस मेडिसिन का इस्तेमाल आपको कितनी मात्रा में और कितने दिनों तक करनी है। तो जो 10 साल से लेकर के 15 साल तक के जितने भी बच्चे हैं
वो इस मेडिसिन का इस्तेमाल 5 ml करके 3 टाइम कर सकते हैं। 18 साल से लेकर के 60 ईयर्स तक के जितने भी व्यक्ति हैं उनको 10 ml करके 3 टाइम इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। अब बात करते हैं कि इस मेडिसिन को लेना कितने दिनों तक है। तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल कम से कम आपको 5 डेज तक करनी ही करनी है। अगर आपकी सर्दी खांसी की प्रॉब्लम्स अगर 2 दिन में भी अगर ठीक हो जाती है, फिर भी आपको इस मेडिसिन का इस्तेमाल 5 डेज तक करनी है। अब हम बात कर लेते हैं इस मेडिसिन के क्या साइड इफेक्ट हैं। तो इस मेडिसिन के आपको साइड इफेक्ट्स ना के बराबर देखने को मिलेंगे, मगर फिर भी इस मेडिसिन को लेने के बाद आपको वोमिटिंग जैसी समस्या हो सकती है, लूज मोशन जैसी समस्या हो सकती है, साथ ही आपको जो है सो इचिंग जैसी समस्या हो सकती है, चक्कर जैसी समस्या आपको हो सकती है। अगर इस तरह के अगर कोई भी प्रॉब्लम्स अगर आप फेस करते हैं तो आप बगैर समय गवाए किसी डॉक्टर की परामर्श भी आप ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इस मेडिसिन को लेने के बाद आपको क्या क्या अवॉइड करनी है। तो इस मेडिसिन को लेने के बाद आप अल्कोहल का सेवन ना करें, साथ ही आप अगर ड्राइविंग करते हैं तो ड्राइविंग करने से बचें। साथ ही इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने के बाद आप खट्टे पदार्थों से दूरी बनाएं। साथ ही अगर इस मेडिसिन के अगर किसी भी कॉम्बिनेशन से अगर आपको किसी प्रकार की अगर एलर्जी है तो आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल ना करें। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि हमारी कोई भी न्यू अपडेट आप मिस ना कर सकें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।